आज गाइस हम खेलने वाले हैं गेस द एनिमल बाय इमोजी। चलो गाइस शुरू करते हैं। आप भी कमेंट्स में बताइए क्या आ सकता है। चलो Get started. गाइस बटरफ्लाई सब बाय बटरफ्लाई Butterfly. यस राइट। दिस वन इज बुल एंड दिस वन इज डॉग। बुलडॉग Bulldog. यस। डॉल्फिन नहीं डॉल्फिन डॉल्फिन लाइक यस डॉल्फिन Dolphin. यस डॉल्फिन। डी ओकी donkey guys. Donkey. Yes. Deer sir, deer. This one is deer. Deer. Yes. Answers are my correct. Ear elephant. Elephant. Yes. Eagle. Yes, man. I see the eagle. This one is like Jellyfish. Oh यार, ये जेलीफिश नहीं लग रही थी। टाइप इन। Tiger. अबे यार टाइगर। अब बहुत हार्ड आ रहे हैं, अब पता ही नहीं चल रहा। 3 पार्ट ओ। Kangaroo. अबे यार कैंगरू। इमोजी और ये फिर क्या आएगा? मेरे ख्याल से इसका आता है क्या? Cricket. यार मैंने सुना ही नहीं है, क्या आवाज थोड़ा। बैट तो आसान है। Bat. ये तो आसान है। अब ये वाला नहीं छोड़ूंगा। ये मैं तो बोलूंगा मोंकी। Very simple. Monkey. Yes. This one is like chloro कुछ Rhino. Yes. थ्रेड बोलते इसको। थ्रेड क्या होता है? वो अबे यार वुल्फ 16 यार। कैटफिश ये तो आसान है। Catfish. Yes, right. This one is like Seahorse. अबे यार सी हॉर्स कैसे बोल सकता हूँ मैं? बियर। Bear. 19 इसके बाद एक ही है तो अब ये क्या है? आंट बर्गर आंट ईट कुछ। Anteater. अबे यार पांडा हाँ यस पांडा। दिस वन इज पांडा। आई श्योर। Panda. Okay guys, this is all about of the day, and if you want the next part of this video please like, subscribe and don't forget notification guys। अगर आपको नेक्स्ट पार्ट चाहिए इसका तो आप लाइक सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन ज़रूर से खोलें। जब भी मैं नई वीडियो डालूं तो जब भी मैं सेकंड पार्ट डालूं तो आपको नोटिफिकेशन पहले आए। और अगर आपको सेकंड पार्ट चाहिए तो कमेंट्स में मुझे 100 कमेंट्स चाहिए सेकंड पार्ट सेकंड। ओके गाइस, मिलते हैं किसी नई वीडियो पे। तब तक के लिए गुड बॉय। थैंक यू।